फ्रेंड्स, यह बाबन सू 1943 4 मॉसफेट का टेप आया है। इसमें जो बोर्ड लगा है वो डेक्सर कंपनी का बोर्ड है। इसमें एक इन्वर्टर कॉइल लगी हुई है। 6Z44 मॉसफेट लगे हैं इन्वर्टर सेक्शन को चलाने के लिए। इसमें एक आईसी लगी हुई है। फ्रेंड्स, इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। जब हमने इसे चेक किया तो इसके बेस ट्रैवल बोर्ड में प्रॉब्लम है। अब हम इसके बेस ट्रैवल बोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। इसका यूएसबी बोर्ड भी बैंड है। इसमें नया यूएसबी बोर्ड भी लगा देंगे। अब हम इसके बेस ट्रैवल बोर्ड में लगे तीनों वॉल्यूम कंट्रोल को बाहर निकाल लेते हैं। अब इनकी जगह हम 3 नए वॉल्यूम कंट्रोल सेम वैल्यू के लगा देंगे। तीनों वॉल्यूम कंट्रोल को अकी से सोल्डर कर देंगे। इस बेस ट्रैवल बोर्ड से 5 वोल्ट की सप्लाई यूएसबी बोर्ड के लिए निकलती है। इस बेस ट्रैवल बोर्ड में यूएसबी बोर्ड के ऑडियो के वायर भी लगाते हैं। अब बेस ट्रैवल बोर्ड अकी से फिट करके हम टेप को चालू करके देखते हैं। फ्रेंड्स, टेप चालू हो गया है। धन्यवाद। अब इसका साउंड क्वालिटी सुनते हैं।